you the topic that I would be taking up today is a very, very important one. It is basically concerned regarding the various ways, the various places from where you need to read ancient history, medieval history, modern history, world history, and what are the exact sources from where you need to read. उसको अच्छे तरीके से आपने कहाँ से पढ़ना है, कहाँ से हिस्ट्री को तैयार करना है, सो दैट यू आर बेसिकली इन अ पोजिशन टू क्रैक द एग्जाम इन द वन अटेम्प्ट इटसेल्फ. वन अटेम्प्ट फ्रेंड्स, आई पर्सनली बिलीव इट शुड बी मोर देन सफिशिएंट टू क्रैक द एग्जाम इफ प्रॉपर गाइडेंस इज बीइंग गिवन टू द स्टूडेंट्स. अगर आपके पास प्रॉपर गाइडेंस है, वन अटेम्प्ट विल बी मोर देन सफिशिएंट. अगर बाई चांस नहीं हुआ तो दो सेकेंड अटेम्प्ट विल बी मोर देन सफिशिएंट. So we are here today basically to discuss that what are the important sources from where we need to read history. And while in the course of time I would be discussing, it is also equally important that you can ask any question regarding anything ki aapne kahan se kya taiyar karna hai. The major focus of the topic for the today's class would basically be on history, the preparation of history, what are the various exact sources from where you need to read history, and such other important topics, the issues that are basically concerned towards history. Friends, while the class is going on, the class would be for 1 hour. And if you have any other issue, any other thing that you want to ask regarding answer writing for history or any other thing, or even for the GS preparation, you can definitely ask me any question as per your choice. Those students who have still not joined the Plus platform, they can use my referral code Maluka10 and you will get a 10% discount on all the courses which are being run on the Plus platform pe jitne bhi course chal rahe hain, you will get 10%, a very good amount on all the courses which are being run over there. So therefore we are there to help you out and to guide you basically in the contest, kis tarike se aapko hum taiyari mein madad kar sakte hain, so that you can be in a position to crack the exam. So the objective of the Plus platform or the various classes which are being taken as a special class, or for example the various classes which are basically being taken as the YouTube sessions or anything, it is very much essential and very much good in the context that we are they are trying to help you, the students. Today's class will be basically focused upon what are the different sources of the history. Before we start off with the class, if any student want to ask anything regarding the UPSC preparation, history specifically, we would be talking about in comparative in a good amount of detail, both from optional perspective and from a GS perspective. GS perspective se main pehle lunga aur uske baad main optional perspective, or then I'll sum up in the later also in the context. Therefore, it becomes very, very essential to know the exact sources. Before I start, I'd give the time to students. Ki agar aap kuch puchna cha rahe hain to aap puch sakte hain, else I'll start up with the class. Along with this, friends, you can also use my referral code 10% discount ke liye Maluka10. Aap mere ko Telegram pe bhi join kar sakte hain. The name of the channel is Maluka Sir. वहाँ पे कर सकते हैं. If you need any other guidance or any other assistance regarding the preparation, we are there to help you out. So, friends, let's start off with various important topics that you need to read. Firstly, I'll basically talk about the GS for the GS students. And I would be discussing both from the pre perspective. Prelims 2020 and from the mains perspective. Ke hisab se dono ke dono hi discuss kiya jayega. Now, when we are talking about history, many people wo chhod hi dete hain, bahut log are chhodo yaar history kya padhni hai, art and culture kya padhna hai. But friends, I would advise you one thing, do read and definitely do this section very, very comprehensively.
रीजन बिंग 10 से 12 क्वेश्चन इस सेक्शन से डेफिनेटली आने वाले होते हैं, और आउट ऑफ 12 क्वेश्चंस, इफ देयर 12 क्वेश्चंस, 8 टू 9 क्वेश्चंस आर कंपैरेटिवली वेरी सिंपल क्वेश्चन. 8 से 9 क्वेश्चन कंपैरेटिवली काफी सिंपल होते हैं, बेसिकली इन द कॉन्टेक्स्ट दैट अ स्टूडेंट इज एबल टू डू दैट विदाउट मेनी प्रॉब्लम. दिस इज वन एरिया जहां से आप लिमिटेड पढ़ने के बाद ही आपको यू कैन मैक्सिमाइज योर मार्क्स. ऐसा नहीं कि बहुत ही ज्यादा आपको पढ़ना पड़े, लिमिटेड पढ़ सकते हैं, लिमिटेड पढ़ने से आपके मार्क्स काफी अच्छे हैं. एंड फ्रेंड्स, अगर इफ यू आर एबल टू डू, फॉर एग्जांपल 12 क्वेश्चंस आर कमिंग, यू आर एबल टू गेट 9, डेफिनेटली 18 मार्क्स इज अ वेरी बिग थिंग इन द प्रीलिम्स. और उस कॉन्टेक्स्ट में जब आप फॉर एग्जाम्पल यू आर फाइटिंग फॉर 1 मार्क 2 मार्क, अगर आपके पास प्रिसाइज गाइडेंस है प्री और मेन के लिए, यू कैन डेफिनेटली, दिस इज वन एरिया जहां पे आप लिमिटेड पढ़ के भी आप अचीव कर सकते हैं. N number of sources are there from where questions are coming, but I will try to concise the sources from pre and mains perspective. When you talk about the prelims, देखो, one thing is there. Now, Anshul Gupta, Sat Sri Akal, how are you? Now, when you are preparing for the prelims 2020, certain things which are very much essential you should know. There are certain students who say ki you have to read NCERTs from 6th to 12th and certain other books also, certain other materials also, etc., etc. I'm also good. Kuch bhi itna 6th se 12th padhne ki zarurat nahi hai. Limited things are required which you need to cover time and again. For example, if you have to go through ancient and medieval, for ancient history, you have two options that are there. Three options, I would say. First is Tamil Nadu, NCERT padh sakte hain. I would advise you to read old NCERT of 11th class. That is one thing that is there. Anshul, I have given UPSC interview twice. Firstly. Secondly, second thing that you can read is Tamil Nadu board book. These are two things that are there. The thirdly, my own book, Ancient History by Maluka Sir. That is even a book, much better book than this also. So for following ancient history, this is for GS perspective I am talking about. These are the various areas where you can cover this. And it would be compatible. Lekin teenon ko mat padhiye. Do not go for all the three. Either read old NCERT or Tamil Nadu board book, or for example Asian History by Maluka Sir. That is very, very comprehensive. The book which I have brought out is basically having approximately 95 pages. And that book is very, very sufficient from pre-perspective. Pichle 2-3 saal se mere ko nahi laga koi aisa question hai jo us book mein nahi tha aur wahan pe prelims mein aa gaya ho. Medieval history. Same option as old NCERT is there for the 11th class only, or Tamil Nadu board. These are two simple options that are there. Agar aap in dono mein se puchhenge mere ko Tamil Nadu or NCERT, for example ancient ya medieval ke liye, I would say ki Tamil Nadu or NCERT, old NCERT padhenge to NCERT padhe to old NCERT padhiye. Lekin agar aap thoda sa organize, kyunki yahan pe thoda sa random tarike se diya hota hai, itna badhiya tarike se present nahi kiya hota NCERT mein, but if you read this Tamil Nadu board book, to wahan se thoda sa acche tarike se ek format mein diya hoga, thoda sa presentation kafi achhi hogi as compared to others.
इन न्यू एनसीईआरटी में आंचल प्रॉब्लम क्या है कि इट इज नॉट कॉम्प्रिहेंसिव, ऊपर ऊपर से ऐसा लग रहा है कि ऊपर ऊपर से है. तो दैट इज द प्रॉब्लम दैट इज देयर. एंड ओल्ड एनसीईआरटी इज वेरी कॉम्प्रिहेंसिव, वहां से ज्यादा अच्छा है. न्यू एनसीईआरटी इज नॉट दैट गुड. अब आई टेल यू अ स्मॉल थिंग. फॉर एग्जाम्पल आप अपने नहीं मिल जाती है, यू विल गेट अ फोटोस्टेट, नॉट अ प्रॉब्लम, मिल जाएगी, नॉट नॉट अ प्रॉब्लम. आप ऑनलाइन किसी को ऑर्डर कर सकते हैं. यहाँ पे दिल्ली में है किसी को, कोई आप ऑर्डर कर दीजिए तो दिल्ली में आप किसी को ऑर्डर कर दीजिए, दिल कोरियर यू, नॉट अ प्रॉब्लम. वो कोरियर कर देंगे आपको किसी भी. मल्टीपल बुक शॉप्स आर देयर, बोलिए बुक शॉप्स इन राजेंद्र नगर टाइप करिए और उनके उनको बोलिए कि भेजना, वो भेज देंगे, नॉट अ प्रॉब्लम. कोरियर तो कहीं भी आ जाएगा, नहीं तो उनको बोल दीजिए वो कोरियर नहीं आता, वहाँ पे आपको पोस्ट कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है. दिस इज वन प्लेस वेयर यू नीड टू रीड दिस थिंग फर्स्टली. सेकेंडली when you reading modern history, there are different perspectives that are there. Some will say that you can read a spectrum. Not a problem, अच्छी बुक क्या पढ़ सकती है. But that is comparatively good from pre-perspective. Mains perspective से वहाँ का mains का कोई answer आता है, वो बनना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है अगर थोड़ा सा घुमा के पूछ लिया था. Other option that is there is Bipin Chandra. Plus some important chapters which are not given in Bipin Chandra, for example before 1857 जो भी development हुआ वहाँ वाला, for example development of the famine policy, development of education, the various government acts that are there, उन चीजों के लिए आप Grover and Grover की बुक आती है वो पढ़ सकते हैं. So these are two options that are there. अगर आप मेरे से पूछते हैं, I would advise you to go with this option because that is comparatively very comprehensive and not only comprehensive but will also be of a great help for you in the mains exam also. तो स्पेक्ट्रम खुद ही बहुत मोटी बुक कर दी है इन्होंने. For example, when I was I started my preparation, स्पेक्ट्रम approximately कुछ 300-250 pages की होती थी, तो वही 700-800 pages की कर दी है. सब कुछ ही डाल रहे हैं, कुछ काम का है चाहे नहीं काम का, uselessly they are elaborating. तो इससे अच्छा कि आप स्टैंडर्ड बुक पढ़िए. स्पेक्ट्रम आई एम नॉट अगेंस्ट स्पेक्ट्रम, दैट इज कंपेरेटिवली एक अच्छी बुक है, पढ़ सकती हो स्पेक्ट्रम के. लेकिन अदर ऑप्शन दैट इज देयर इज विपिन चंद्रा, पूरी पढ़िए. इट्स अ स्टोरी फॉर्मेट, बहुत अच्छे तरीके से आपको हेल्प होगा. एंड सेकेंड थिंग इज ग्रोवर एंड ग्रोवर, जो विपिन चंद्रा में जो चैप्टर्स नहीं दिए सिर्फ वही चैप्टर्स पढ़ने हैं. मैक्सिमम इट विल बी अप्रॉक्सिमेटली 60-70 पेजेस, इससे ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगी. दिस इज यू हैव टू प्रिपेयर हिस्ट्री फ्रॉम प्री परस्पेक्टिव. जब मेन्स की बात करते हैं, फॉर एग्जाम्पल इसी में अगर ऐड करते हैं, दिस वन थिंग दैट इज देयर मॉडर्न हिस्ट्री, देयरफॉर इट इज दिस बुक दैट विल बी ऑफ ग्रेट यूज, विपिन चंद्रा फॉर मॉडर्न हिस्ट्री. अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड एसेंशियल बुक फर्स्टली. सेकेंडली अनदर थिंग इज इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस. दैट इज देयर. आफ्टर इंडिपेंडेंस की जब बात करते हैं, I would advise you to read Bipin Chandra book. Bipin Chandra book ko padhiye. A very very important book, very good. Wahi book to say. India after independence. India since independence. Now, ye kafi moti book hai. Firstly, secondly. When you are going through this book, it is very very important and essential कि अपने सिलेबस के मुताबिक पढ़िए.
बहुत कुछ इस बुक में ऐसा दिया हुआ है जो आपके सिलेबस का नहीं है. फॉर एग्जाम्पल अप्रॉक्सीमेटली अगर ये 700 पेजेस की बुक है, द थिंग दैट यू नीड टू रीड इज अप्रॉक्सीमेटली 300 पेजेस. एंड वो 300 पेजेस पे भी कुछ काम का है, कुछ हटा हटा के, बहुत ही लिमिटेड बचत है. ऑन एनी अदर सोर्स फ्रेंड्स विच यू विल बी रीडिंग विल बी नॉट बी कवरिंग कॉम्प्रिहेंसिवली. फर्स्टली सेकेंडली इट विल नॉट ओनली बी कवरिंग नॉट कवरिंग कॉम्प्रिहेंसिवली बट आपको एक अंडरस्टैंडिंग किसी कंसेप्ट की डेवलप नहीं हो पाएगी. इन दैट केस इट बिकम्स इंपॉर्टेंट टू रीड अ वेरी स्टैंडर्ड बुक जो आपको काफी ज्यादा हेल्प कर सके. फर्स्टली आई वुड एडवाइज यू इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस विपिन चंद्रा से पढ़िए फर्स्टली. सेकेंडली कंप्लीट विपिन चंद्रा इज नॉट इम्पॉर्टेंट. दे आर सर्टन चैप्टर फॉर एग्जाम्पल अगर इनिशियल फेज में इंडिया इनिशियल ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस द कंसोलिडेशन ऑफ इंडिया वाला इंपॉर्टेंट चैप्टर्स दिए हुए हैं. द ट्राइबल पॉलिसी दैट इज देयर लैंग्वेज पॉलिसी बहुत बेहतरीन तरीके से इन्होंने एग्जाम्पल दे दे के समझाया गया है. जब आप सेकेंड पेज पे जाएंगे ऑफ इंडेक्स के आप फॉर एग्जाम्पल द लैंड रिफॉर्म्स द कॉपरेटिव्स एंड अदर थिंग्स वुमेन सिंस इंडिपेंडेंस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी वेरी गुड इन अ गुड वे इट हैज बीन गिवन इन विपिन चंद्रा. ईजिली वहां से आप डेफिनेटली कर सकते हैं. फर्स्ट दिस इज अ वे यू हैव टू प्रिपेयर. अगर बात करते हैं मेंस के परस्पेक्टिव से एंशियंट और मेडिवल, इन दिस परस्पेक्टिव it is only what is a part of our syllabus is culture from here. So therefore mark it important that you have to read only limited number of topics. For example ab ancient or medieval art and culture alag hai. Ancient or medieval wale part mein apne culture mein padhna kya hai. For example you have to read following things. Stone age mein bhi sirf mesolithic or paleolithic, mesolithic or neolithic wala age hai. उसका आपने एनालिसिस करना है. देन मेगालिथिक, देयर आर वेरियस लिमिटेड क्वेश्चंस व्हिच आर देयर व्हिच यू नीड टू रीड. मेगालिथिक वाला टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, वहां से पढ़ सकते हैं. नेक्स्ट देन फॉर एग्जांपल देन हरप्पा, in harappa also you need to read what is the true theory that has been given for the origin of the harappas ki harappas kis tarike se emerge hue hain. That was a natural process that was developing on for example from around 5000 bc and us process ka chalte hue hi uska result tha ki harappan civilization shuru ho gaya. Firstly origin, the real cause. Religion during the time of Harappa, a very very important topic. Harappan town planning, a very important. Secondly, next thing that is very very important is basically in the context of town planning. के बाद इनका जो important बनता है that is trade. ट्रेड की बात आएगा इनका डिक्लाइन. एंड देन इट वुड बी डिक्लाइन के बाद जो ना कॉन्टिन्यूटी. सो दीज आर द एरियाज वेयर यू नीड टू रीड इन दिस कंटेक्स्ट. Therefore, it becomes very, very important, very, very essential, and very, very fundamental in this context that you prepare this topic in this way comprehensively. Harappa के बाद आपका जो next important topic आता है, that is basically concerned in the region of the Vedic age. Vedic age in the context of early Vedic age. In the context of later Vedic age. तो आपने इनमें से क्योंकि अगर जब आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो कल्चर के हिसाब से बहुत ही लिमिटेड है. हेलो सनीशा, हेलो हाउ यू, बहुत ही लिमिटेड पार्ट पढ़ना है. इसमें से जो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल नहीं पढ़नी है. इन दिस कंटेक्स्ट इनका सोशल एंड इनका रिलीजियस लाइफ
That is important. Next thing that is required to be read in this regard is basically the 6th century BC. आपको टॉपिक्स बता रहा हूँ कौन कौन से आपने पढ़ने हैं. 6th century BC. किस कंटेक्स में पढ़ना है? इट वॉज एज ऑफ सेकेंड अर्बनाइजेशन. सेकेंड अर्बनाइजेशन के कंटेक्स में पढ़ना है. 6th सेंचुरी बीसी का दूसरा क्वेश्चन आपको बुद्धिज्म का आ सकता है. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन कल्चरल पार्ट. और बुद्धिज्म में भी जो ट्रेडिशनल क्वेश्चन तो ठीक है, बुद्धिज्म दो तरीके से आपको पूछा जा सकता है जो मेरे को लगता है. किस तरीके से? फॉर एग्जाम्पल इन द कंटेक्स्ट ऑफ बुद्धिज्म इन 21st सेंचुरी. सेकेंडली secondly in the context of the social aspect of Buddhism. Or you can say the social contribution that has been made in Buddhism. तो ये बुद्धिज्म के क्वेश्चन बनते हैं. जैनिज्म का भी, जैनिज्म एंड 21st सेंचुरी, वही के इंपॉर्टेंट टॉपिक जहां से क्वेश्चन बन सकता है. नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टॉपिक बुद्धिज्म और जैन इससे बनता है एशियन हिस्ट्री से, दैट इज बेसिकली इन द कंटेक्स्ट ऑफ अशोक. अशोक के कंटेक्स्ट में भी इसका दम, दम ऑफ अशोक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. हाँ, इसके कंटेक्स्ट में भी हाउ इट इज रेलिवेंट इन द 21st सेंचुरी. वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. इस तरीके से जो नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है, दैट इज बेसिकली इन द कंटेक्स्ट ऑफ गुप्ता. गुप्ता में भी दो क्वेश्चन ही बनते हैं. वन इज द गुप्ता रिलीजन, थर्ड इज रिलीजन. या फॉर एग्जाम्पल आप दो तीन बन जाएंगे, एक गुप्ता का क्वाइंस, क्वाइनेज. थर्ड थिंग इज सोसाइटी. ये क्वेश्चन बनता है. दीज आर द इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. नेक्स्ट जो लिमिटेड क्वेश्चन में थे आता है, हर्ष के कंटेक्स्ट में हो सकता है. पर जो जो आपको टॉपिक्स बता रहा हूं, उसी टॉपिक का एक ही क्वेश्चन तैयार कर लीजिए, दैट विल बी सफिशिएंट. वॉज ही द लास्ट इंपॉर्टेंट एशियन किंग? That can be there. So these are the certain things, certain questions which can be formed. पहला, अगर medieval history की बात करते हैं, the questions which can be formed from this region can be basically in the following way. For example, the first is खिलजी रेवोल्यूशन. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट कैन बी देयर. द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज आर्ट एंड आर्ट. आर्ट चलो वो अलग से हो जाएगा. खिलजी रेवोल्यूशन इज देयर. देन इन द कंटेक्स्ट ऑफ इट विल बी मेडिवल. फॉर एग्जांपल इन द कंटेक्स्ट ऑफ अकबर. His Rajput and religious policy and how this changed from Akbar to the time of Aurangzeb. This one question. The next question can be basically in the context of Noor Jahan, a very very important. Then comes, for example, the Vijayanagar Empire. The next question can, which can be coming, क्योंकि medieval history से 8-10 क्वेश्चन से 7-8 क्वेश्चन ही बनते हैं, इससे ज़्यादा क्वेश्चन ही नहीं बनते, ताकि आपको बहुत कुछ ज़्यादा पढ़ना पड़े. लिमिटेड है, वही बार बार पढ़ के, and that can be sufficient for the exam.
हो सकता है जब मुगल के टाइम का कंट्रीब्यूशन। फॉर एग्जाम्पल द डेवलपमेंट ऑफ उर्दू लैंग्वेज कैन बी देयर। दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड जब इंडिया में आप साउथ इंडिया की हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, देन सर्टन इंपॉर्टेंट थिंग्स कैन बी देयर। फॉर एग्जाम्पल आर्ट एंड कल्चर वाले फेज में संगम एज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। और आपको पूछ के सकते हैं संगम एज के कंटेक्स्ट में सोसाइटी, देन बेसिकली चोलास, चोलास में क्या क्वेश्चन पड़ता है, इट इज विलेज असेंबलीज। और यू कैन से इन द कंटेक्स्ट ऑफ द लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। That can be there, that can be basically for Chola. And when you are covering this, you should have a critical analysis of this. For example, village assemblies. How far they were truly democratic? How far? They were truly democratic. This can be definitely a question. तो वहां पे आपको critical analysis आता है, you can be definitely in a position to answer this question. तो ये limited questions है friends. अगर आप इसको अच्छे तरीके से solve करके जाएंगे, इन topics को pre and main perspective से पढ़ के जाएंगे, कब sufficient. To try to prepare these topics from a 360 degree point of view, so that every aspect of these topic is being comprehensively covered. Jawab tayari karne hain. It is very very essential, very very important that can be there. Next important thing that can be there, jo culture ka question banta hai. For example, jaise hum Buddhism ka aapko bata rahe the, Buddhism mein social aspect. Same is the case, some questions can be coming from art and architecture of the ancient history. That can be covered, art and architecture phase. While you're covering about art and architecture, it becomes very very essential that you cover various things. Art and architecture mein kya karna padega, Harappa ka wo nahi puchna chahiye art and architecture. For example, when you the covering Mauryas, you have to compare with Hellenistic art, Mauryan art and Hellenistic art. That becomes essential. किस तरीके से different है, क्या similarities, आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए Mauryan art के बारे में. The next thing that can be there is important. For example, the 2nd century BC. To 3rd century AD, various schools of art that developed. For example, Gandhara school, Mathura school, Amaravati school that developed. पता होना चाहिए. This is one aspect you need to, along with आर्ट एंड आर्किटेक्चर ऑफ द गुप्तास. जब रिलीजन पढ़ रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल बुद्धिज्म, एंड बुद्धिज्म में भी जब आप स्टूपा देख रहे हैं, सर्टन इमेजेस आर बीइंग मेड, यहां यहां पे इमेजेस अलग अलग बड़ी होती हैं. You should know that what these images they represent. Very, very important aspect. In the context of South India, when you are covering South India, you have to do Pallava art, Chola art, Vishayanagar art. You have to do this.
Vijayanagar art. How the Vijayanagar art had the features of both Vesara style and the Deccan style of art. How the Chola style emerged. How the Pallava style emerged. What were the different phases? For example, Pallava style mein jo char phase aate hain, wo aapko pata hona chahiye. So you should cover these topics. अब ये बेसिक्स है. फॉर एग्जाम्पल तो आपको इसको एनसीआरटी सीसीआरटी किसी से कर सकते हैं. अगर आपने नितिन सिंघानिया पढ़नी है वो भी एक ठीक बुक है, वहां से पढ़ सकते हैं. सीसीआरटी से पढ़ना चाहे वहां से पढ़ सकते हैं. स्पेक्ट्रम से पढ़ना चाहे वहां से पढ़ सकते हैं. बुद्धिज्म भी ये चीज आपको वहीं से मिल जाएगा. लेकिन ये वाला एस्पेक्ट है बेसिकली इन द कंटेक्स्ट ऑफ बुद्धिज्म हो गया या किसी भी का एक क्रिटिकल एनालिसिस हो गया. फॉर एग्जाम्पल स्टूपास डेवलप हो रहे हैं, वहां पे उनको पेट्रोनेज कौन दे रहा था, व्हेन यू आर डूइंग दीज थिंग्स इट इज योर अंडरस्टैंडिंग दैट वुड बी देयर दैट विल प्ले अ मेजर रोल. आपकी अंडरस्टैंडिंग इस टॉपिक की. फॉर एग्जाम्पल इट वॉज द किंग्स हु वर पेट्रोनाइजिंग, द मर्चेंट्स वर पेट्रोनाइजिंग, द क्वींस वर पेट्रोनाइजिंग, और फॉर एग्जाम्पल द स्टेट ऑफिशियल्स वर पेट्रोनाइजिंग एक्सेट्रा एक्सेट्रा, रिच मॉन्क्स नन्स एक्सेट्रा दे वर पेट्रोनाइजिंग. इन दैट केस इट बिकम्स इंपॉर्टेंट कि जब भी आप इन टॉपिक्स को पढ़े तो आप एनालिसिस करिए अपने आप में. आप एनालिसिस करोगे तो आपको और ज्यादा क्लैरिटी आएगी. हमें इन्हें ये लिखना है, मैंने ये लिखना है, मैंने ये लिखना है. बेसिक टॉपिक्स फर्स्ट एंशियंट मेडिवल के लिए. मॉडर्न के लिए कुछ टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है. एक क्वेश्चन तो अभी आ गया. फॉर एग्जांपल ट्राइबल अपराइजिंग्स हो गया. That is there, firstly. Secondly, critical analysis of the revolt of 1857. Analysis ka pata hona chahiye. Analysis can be covered, friends, from Bipin Chandra. Bahut behtareen tarike se diya hua hai. Next important topic, jo Bipin Chandra mein hai, aap bahut achhe tarike se kar sakte ho, revolutionary terrorism. तो अपने रेवोल्यूशनरी टेररिज्म में ये तो एक सिर्फ एस्पेक्ट हो गया कि किसने कहाँ पे क्या किया. लेकिन यहाँ पे जो मेंस का क्वेश्चन बनता है रेवोल्यूशनरी टेररिज्म, बिपिन चंद्रा ने बहुत बेहतरीन तरीके से दिया हुआ है. इनिशियली इट वाज अ सिंगल पर्सन दैट वाज कैरिंग ऑन, देन इट वाज ग्रुप, एंड देन इट वाज ओरिएंटेड ऑल्सो टुवर्ड्स सोशलिज्म एंड टू मास मूवमेंट की तरफ जाने की कोशिश कर रहे थे. इस डेवलपमेंट को आप बहुत अच्छे बेहतरीन तरीके से बिपिन चंद्रा से कर सकते हैं. बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली आपका ये टॉपिक कवर हो जाएगा बिपिन चंद्रा से ही. फर्स्टली देर आर वेरियस मूवमेंट्स विच वर लॉन्च्ड इन द टाइम ऑफ एंशियंट इंडिया और दिस मॉडर्न हिस्ट्री. द मूवमेंट कैन बी फॉर एग्जाम्पल इन द कंटेक्स्ट ऑफ स्वदेशी, in the context of Home Rule League, in the context of non-cooperation movement, in the context of civil disobedience movement, in the context of Quit India movement, second trends. Quit India movement in the context of the Gandhian phase, in the context of contribution, आपको ये reform movement हुआ इसका आपको एनालिसिस पता होना चाहिए. नॉन की किसने क्या मूवमेंट लॉन्च करी, उसका क्या कंट्रीब्यूशन है, इसका एनालिसिस आपको रिफॉर्म मूवमेंट का कि किस तरीके से है. द कंट्रीब्यूशन दैट वाज बीइंग मेड बाय विमेन
डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे, डिफरेंट डिफरेंट मूवमेंट पे जो कंट्रीब्यूशन रहा वो अच्छे तरीके से आना चाहिए. अलॉन्ग विद दिस अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट यू नीड टू कवर इन दिस पर्सपेक्टिव इज बेसिकली द सोशलिस्ट फेज, सोशलिस्टिक आइडियोलॉजी. That has to be covered. ऐसे ऐसे करके अब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स निकालना है. एंड अब पढ़ना क्या है, फॉर एग्जाम्पल स्वदेशी मूवमेंट, फॉर एग्जाम्पल होम रूल लीग, नॉन कॉपरेशन, सी डी एम, या कोई भी अलग अलग मूवमेंट्स है. वॉट यू हैव टू रीड इन दिस रिगार्ड इज बेसिकली फॉर एग्जाम्पल इनका एनालिसिस पर, एनालाइज द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ स्वदेशी मूवमेंट, होम रूल लीग मूवमेंट, या नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, या सी डी एम एक्सेट्रा एक्सेट्रा, या रेवोल्यूशनरी टेररिज्म, इनका फेस, आपको इनका कंट्रीब्यूशन पढ़ना पड़ेगा. और उसके लिए आपको कोई फैक्ट एंड फिगर याद रखने की जरूरत नहीं है. इट इज बेसिकली इंपॉर्टेंट कि आप उसका एनालिसिस कर पाओगे, दैट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. अगर आप उस चीज का एनालिसिस डेवलप कर पाओगे, अपने माइंड में समझ पाओगे, देन यू विल बी डेफिनेटली इन अ पोजीशन टू आंसर दैट फर्स्टली. सेकेंडली अनदर इंपॉर्टेंट टॉपिक विच यू हैव टू कवर इज बेसिकली द गांधीयन मिस्टिसिज्म. This can be covered beautifully from, for example, Bimbichandra. For example, on 23rd, on for example, 1757, Battle of Plassey. During the time of Battle of Plassey, the question that can come is, the medieval age ended. Ended and modern age began. This can be there. तो यहाँ ऐसे क्वेश्चन आप आ सकते हैं. On for example, during the time of Battle of Plassey, medieval age पलासी के बाद खत्म होगी और modern age शुरू होगी. इसको आपको एनालाइज करना है, क्रिटिकली एनालाइज करना है. ऐसे टॉपिक्स फ्रेंड्स आपके तभी समझ में आते हैं जब आपने नोट्स नहीं, जब आपने बुक्स पढ़ी होती है. तो एनालाइज करोगे व्हाट वर द फीचर्स ऑफ सोशल सोसाइटी ऑफ मेडिवल पीरियड, इकोनॉमी ऑफ द मेडिवल पीरियड, रिलीजन ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द मेडिवल पीरियड, कल्चर ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द मेडिवल पीरियड, और क्या वो खत्म हो गया था और किस तरीके से वो चलता रहा, व्हाट आर द थिंग्स दैट वर चेंज्ड, व्हाट थिंग्स डिड नॉट चेंज, और आज भी क्या क्या तरीके से हम चल रहे हैं. दिस इज अनदर क्वेश्चन दैट कैन बी देयर इन द मेंस 2020. गांधीयन मिस्टिसिज्म इज अनदर क्वेश्चन. अनदर क्वेश्चन कैन बी, डू यू थिंक दैट द पार्टीशन वॉज इनएविटेबल? तो यहां पे आपको देखना पड़ेगा इन द कंटेक्स्ट की, फॉर एग्जांपल व्हाट वाज द कंट्रीब्यूशन ऑफ कांग्रेस, मुस्लिम लीग, ब्रिटिशर्स एंड एक्सेट्रा. उस तरीके से अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैन बी डायरेक्टली कवर्ड फ्रॉम बिपिन चंद्रा नेहरू. द क्वेश्चन दैट कैन बी देयर इज इन द कंटेक्स्ट ऑफ नेहरू इज बेसिकली, नेहरू थॉट दैट द सोशलिज्म इज अ सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम. To the problems of India and the world, and for example, and for world लगा लीजिए, developing countries लगा लीजिए, कैसे भी लगा लीजिए. That can be another question that can be there. जैसे आपको बताया गांधी and mysticism के बारे में पता होना चाहिए. On 1757 after Battle of Plassey, the medieval age ended and modern age began. Very important question. Partition was inevitable, etc., etc. So these are the various questions which can be found from this area. So in topics, so आप comprehensively कहाँ से कर सकते हैं? The Bipin Chandra, very very important book is the source. फ्रेंड्स अगर आप ऐसे टॉपिक्स को स्पेक्ट्रम पे नहीं अच्छा दिया हुआ, either it is not been given or the analysis is not been given of this.
If you have to cover the topic, try to cover it from a comprehensive perspective. So these are the important topics which are there from modern history. आपको ancient और medieval history के topics भी बताए हैं कि कहाँ कहाँ से जो जो question बन सकते हैं pre and mains perspective से, and the things become important. Firstly, then another important thing in this regard is basically that becomes important from examination point view is also कि मैं आफ्टर इंडिपेंडेंस के क्या क्वेश्चन बनते हैं. फ्रेंड्स द इंपॉर्टेंट सोर्स, अगर कुछ रीसेंट कोई डेवलपमेंट नहीं हुई है और बेसिकली तो बात अलग है. अगर पुराना ट्रेडिशनल सिस्टम अपने कहां से देखने क्वेश्चन, बिपिन चंद्र आई वुड से इज द बेस्ट सोर्स. द एनालिसिस दैट हैज बीन गिवन इन बिपिन चंद्र इज रियली गुड फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. विपिन चंद्रा इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस काफी मोटी बुक है. पूरी की पूरी बुक आपने नहीं पढ़नी. वट एवर इज इम्पोर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू इन द कंटेक्स्ट कि उस हमारा सिलेबस के मुताबिक ही वहां पे टॉपिक्स दिए गए हैं, आप उसी टॉपिक्स का चैप्टर पढ़िए. उठाइए फॉर एग्जाम्पल द लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन का टॉपिक है. इट हैज बीन गिवन गुड वहां से होता है. ट्राइबल नेहरूबियन ट्राइबल पॉलिसी ट्राइबल पंचशील हैज बीन एक्सप्लेन्ड ब्यूटीफुली. दैट कैन बी द ट्राइबल पॉलिसी ऑफ नेहरू हाउ इट हैज डेवलप्ड व्हाट आर द इंपॉर्टेंट वेज इन विच वी थॉट दैट द ट्राइबल्स कुड बी सिमुलेटेड एंड कोऑपरेटिव्स. देन इन द कंटेक्स्ट ऑफ फॉर एग्जाम्पल land reforms, the contribution of women, etc. तो ये टॉपिक्स को बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिया हुआ है. इंडिया चाइना के रिलेशन या दूसरे किसी कंट्री के रिलेशन बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है. इन द कंटेक्स्ट दैट यू कैन डायरेक्टली डू दिस एनालिसिस फ्रॉम देयर बुक में भी बहुत बेहतरीन तरीके से एनालिसिस दिया हुआ है. दिस इज द इम्पॉर्टेंट टॉपिक दैट कैन बी कवर्ड फ्रॉम हेयर. Now, along with this, modern history के आजकल क्वेश्चन आने comparatively कम हो गए हैं, लेकिन कभी as it is a part of the syllabus, हाँ definitely हिमप्रकाश if you want any special specific subject या किसी भी और का कहना चाह रहे हैं, लेकिन you can just let me know, then I'll try to carry out other things also, उसके लिए भी बताएंगे. स्पेसिफिकली किसी चीज के बारे में पूछना चाह रहे हैं तो, क्योंकि आई एम टेलिंग द बेस्ट टॉपिक्स जो आपको मेंस के लिए काफी हेल्पफुल रहने वाला है. मैं जैसे एंशियंट हिस्ट्री स्टूडेंट्स इग्नोर कर देते हैं, मेडिवल मॉडर्न इग्नोर कर देते हैं, तो आई एम जस्ट टेलिंग कि मेंस के लिए कम से कम यार 7-8 टॉपिक पढ़ के चले जाओ मेंस के लिए. एंशियंट हिस्ट्री से मॉडर्न मेडिवल हिस्ट्री से आप 3-4 टॉपिक पढ़ के चले जाओ. सेम इज द केस जैसे मैंने बताया कि मॉडर्न हिस्ट्री से 10-12 टॉपिक पढ़ के चले जाओ मेंस के लिए. अगर आना हुआ तो यहाँ से आ जाएगा, वैसे भी छोड़ के जा रहे हैं, अगर आना हुआ कंपेरेटिवली चांसेस है यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन बनना हो तो आ जाएगा. वर्ल्ड हिस्ट्री वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वर्ल्ड हिस्ट्री की बात करते हैं, आई वुड एडवाइज यू टू गो फॉर एनसीईआरटी. जैसे फॉर एग्जाम्पल 9th क्लास ओल्ड एनसीईआरटी, फॉर एग्जाम्पल 12th क्लास ओल्ड एनसीईआरटी, काफी कॉम्प्रिहेंसिवली तरीके से दी है. ट्राई टू डू द बेसिक्स फ्रॉम देयर, काफी हद तक आपको हो जाएगा. हाँ वो अर्जुन देव की ही है, उन्हीं की बुक है ये. देयर आर टू अदर इंपॉर्टेंट बुक्स, पूरी बिल्कुल नहीं पढ़नी है, दोनों में से 40-40, 50-50 पेज ही पढ़ने हैं, दैट इज सफिशियंट. फॉर एग्जाम्पल वन बुक इज नॉर्मन लोवे, द सेकेंड बुक दैट इज इंपॉर्टेंट
लेकिन बहुत कम पढ़नी है, दैट इज जैन एंड मातुर। हेम प्रकाश, अभी तो जैसे आई टेक अप अ क्लास, सेपरेट क्लास, वहां पे आपको चैप्टर्स भी बता दिए जाएंगे अलग अलग के, कहाँ पे क्या क्या पढ़ना है, द टॉपिक्स विच आर देयर। अभी तो जैसे फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ से करेंगे तो जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल वेस्ट एशिया, इसराइल पैलेस्टीन कन्फ्लिक्ट, या अरब ऑयल क्राइसिस एक्सेट्रा, ये ऐसे कर सकते हैं। या फॉर एग्जाम्पल डिसइंटेग्रेशन वाला पोर्शन, कुछ कुछ बहुत काफी अच्छा दिया हुआ है यूएसएसआर, या कुछ स्मॉल टॉपिक्स दिए हुए हैं जो आपको उस किताब में नैन माथुर में नहीं मिलेगी। नो द टॉपिक्स विच आर गिवन इन जैन माथुर लेकिन दूसरी जगह पे नहीं दिए हुए, दैट कैन बी फॉर एग्जाम्पल जैसे इंडो चाइना हो गया, इंडिया चाइना नहीं, इंडो चाइना रीजन काफी अच्छे तरीके से दिया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल साउथ ईस्ट एशिया, वियतनाम, सर क्या ह्यूमन ज्योग्राफी भी, हाँ सर्वेश्वर कुमार दैट इज अ पार्ट ऑफ, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। आई जस्ट टेल फॉर एग्जाम्पल वॉट इज ट्रांसह्यूमनिस्ट, ये क्वेश्चन आया हुआ है, और बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए ह्यूमन ज्योग्राफी। अगर आप ह्यूमन ज्योग्राफी पढ़ेंगे सर्वेश्वर, तो आई वुड एडवाइस यू कि आप पुरानी एनसीईआरटी पढ़िए 12th क्लास की, उसमें अच्छा दिया हुआ, पतली सी एनसीईआरटी है लेकिन बहुत बेहतरीन तरीके से दिया हुआ है। सलाम वालेकुम अमीन कुरैशी, कैसे हैं आप? या और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, नो प्रॉब्लम, आप जैसे ये तो यूट्यूब क्लासेस आप देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है फॉर एग्जांपल इसमें, और नेक्स्ट टॉपिक दैट इज इंपॉर्टेंट जो दूसरी बुक्स में नहीं, फॉर एग्जांपल साउथ ईस्ट एशिया, वियतनाम, जो हमारे सिलेबस का पार्ट है। अनदर टॉपिक कैन बी अरब नेशनलिज्म, आई एम कवरिंग कि जो दूसरी बुक्स में नहीं दिया हुआ लेकिन यहाँ पे बहुत बेहतरीन तरीके से दिया हुआ है जैन माथुर, वो कुछ कुछ टॉपिक्स के आपको नाम बता रहा हूँ जो यहाँ पे दिया हुआ है। या फॉर एग्जाम्पल आई एम गुड, मस्त है, बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच, अरब नेशनलिज्म। या फॉर एग्जाम्पल इन्होंने एक अच्छा टॉपिक दिया हुआ है, बेसिकली इन द कंटेक्स्ट ऑफ 1985 टू 91 द डिसइंटेग्रेशन ऑफ यूएसएसआर, तो टॉपिक यहां पे बहुत बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन किया, नॉर्मल वे में फैक्चुअल इंफॉर्मेशन दी हुई है लेकिन अगर कंसेप्चुअल किस तरीके से है। और फॉर एग्जांपल जब 1970s की बात करती हैं तो बहुत तरीके से है, दैट व्हेन द कंट्री दे स्टार्टेड थिंकिंग दैट अ लिमिटेड वॉर कुड बी फॉट, फॉर एग्जांपल इन दिस कंटेक्स्ट इन द न्यूक्लियर वॉर कैन बी स्टार्टेड, तो ये जो एक्सप्लेनेशन दी हुई है जैन मात्र में, ये दूसरी बुक्स में नहीं दी हुई है, यहां से क्वेश्चन बनता है। इंडो चाइना, इंडिया चाइना वाला, इंडो चाइना वाला पार्ट, साउथ ईस्ट एशिया, वियतनाम या कुछ और है। और फॉर एग्जाम्पल द नेशनलाइजेशन दैट टुक प्लेस, इंडस्ट्रियल नेशनलाइजेशन इन एशियन कंट्रीज, अदर कंट्रीज, या फॉर एग्जाम्पल एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्लेव ट्रेड, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डीकोलोनाइजेशन, हाँ सर वहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। यस, इंपैक्ट ऑफ कोल्ड वॉर, डू यू थिंक दैट इट वॉज गॉर्बाचेव वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिसइंटीग्रेशन ऑफ, हाँ आई मीन डेफिनेटली आप पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नो प्रॉब्लम। डू यू थिंक इट वॉज गॉर्बाचेव हु वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूरोप, या 1980s की बात किस तरीके से मूवमेंट बनती रही, वहां से क्वेश्चन है, तो वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन आप क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में दें। हाँ एक्चुअली हेमा को प्रकाश, प्रॉब्लम यहीं पे है कि एनसीईआरटी में ये हमें दिए नहीं हुए, जैसे इस बार क्वेश्चन आ गया था अफ्रीका का, द पीपल वर नॉट नोइंग, क्योंकि वो एनसीईआरटी में नहीं है, जब ऐसे भी होता है कि कोई सही गाइड करने वाला नहीं है तो वो प्रॉब्लम है,
Africa is very, very important. I will next important topic at decolonization. A very important topic. अगर आप किसी नोट्स में पढ़ते हैं तो डीकोलोनाइजेशन ऊपर ऊपर से दिया होता है. हम भी हमारे पास भी नोट्स आते हैं पूछने के लिए कि सर कैसे हैं. बट जब जैन मात्र में हार्डली सर फ्रेंड्स तीन पेज दिए हुए हैं डीकोलोनाइजेशन के. तो तीन पेज आप तीन पेज तो पढ़ ही सकते हैं. उस पर डीकोलोनाइजेशन कैसे एक्सप्लेन किया हुआ है इन द कंटेक्स्ट एशिया को छोड़ के, या एशिया वाले इंक्लूड करेंगे तो फ्रेंच कॉलोनीज कैसे डीकोलोनाइज हुई, अमेरिकन कॉलोनीज सॉरी ब्रिटिश कॉलोनीज कैसे कैसे डीकोलोनाइज हुई. तो यहाँ यहाँ पे आप डेवलपमेंट्स बताई जा रही है. इट विल बी एनालिसिस पार्ट जो आपका डेवलप हो जाएगा. डीकोलोनाइजेशन के साथ एक और नया कंसेप्ट साथ में दिया हुआ है, दैट इज नियो कॉलोनाइजेशन. तो फ्रेंड्स ये ऐसे टॉपिक्स हैं, यहां से काफी बार चांसेस है कि क्वेश्चन आ सकते हैं. एंड दीज आर द एरियाज जो हमने पढ़े नहीं होते. और जब सिंपल क्वेश्चन आ जाता है तो हमें लगता है यार पता नहीं यूपीएससी कहां से क्वेश्चन पूछने लगी है, इसके व्हाट इज द सोर्स ऑफ इट, ऐसा किसी ने बताया नहीं था, ऐसा सुना नहीं था, दैट कैन बी अ प्रॉब्लम. इन दैट केस इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट दैट जो आपको गाइड कर रहे हैं, that person himself or herself, he should be having a comprehensive knowledge कि students को जब बताना है तो कहाँ से क्या क्या cover करना है. तो जैसे मैंने for example I'll tell you a very very important question of world history. Many countries, for example, the conditions that were there in late 1930s, the countries, they were not ready for Second World War. But they were neither in support of war, they did not want a Second World War. But despite the fact that the condition, the circumstances were such that unko war ladna pada. At this point of time, neither country wanted a war. But neither could even stay out of it. That was there. A very important question. Secondly, Napoleon was born out of revolution. Napoleon was child of revolution, a very very important question. Napoleon was heir to the revolution. ऐसे question काफी ज्यादा important है क्योंकि ये आपके एक analysis demand करते हैं. Same एक important topic है, for example the corporate state of Mussolini. जो Mussolini हुए थे इनका जो question, एक ही question बनता फिर दूसरा question ही नहीं बनता यार यहाँ से. That is the corporate state. The corporate state of Mussolini was answer to the prevailing social, economic and other problems of Italy. Full stop. Discuss, analyze. तो ये directly यहाँ से एक ही question बनता है पूरे के पूरे से उस topic से, तो वही पूछा है. अमीन कुरैशी देखिए एक simple सी बात है, YouTube sessions हैं और YouTube से क्रैश कोड से अमीन कुछ मेरे को ये नहीं पता कि YouTube सेशन में आपको क्या क्या कवर करवाया जा रहा है. तो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर वो आप जो भी जिसके भी आप लेक्चर सुन रहे हैं बॉटनी इसके वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए, अगर आपको लगता है कि वो कॉम्प्रेहेंसिव सब टॉपिक्स कवर कर रहे हैं, बिकॉज मेरे को नहीं पता वो टॉपिक कैसे कैसे कवर हो रहे हैं, अगर आपको है कि वो पूरे टॉपिक्स कवर हो रहे हैं तो आप फॉलो कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम. एंशिएंट वैल्यू नहीं सर्वेश्वर कुमार अभिषेक सर तो अच्छा पढ़ा रहे हैं, नो प्रॉब्लम. अभिषेक सर इज गुड, नो प्रॉब्लम, यू कैन फॉलो हिम. नहीं नहीं सर्वेश्वर का नॉट अ प्रॉब्लम. आप सीधा मॉडर्न पढ़ सकते हैं, फिर एंशियंट पढ़ सकते हैं, फिर मेडिवल पढ़ सकते हैं, ऐसा हो सकता है. देयर इज नो नीड टू फॉलो पर्टिकुलर ऑर्डर, कोई ज्यादा फर्क नहीं, कोई फर्क प्रॉब्लम नहीं है. तो वहां से आप डायरेक्टली उसी ऑर्डर में, जरूरी नहीं है कि उसी ऑर्डर में एंशियंट पढ़ना है, फिर मेडिवल पढ़ना है, फिर मॉडर्न या पहले वाला समझ नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं है. डायरेक्टली आप जो भी मेडिवल हिस्ट्री आई वुड एडवाइज यू कि बाद में पढ़िए, क्योंकि वहां से क्वेश्चन कम आने के चांसेस कम होते हैं. अगर क्वेश्चन भी आते हैं तो थोड़ा टर्म्स भी आते हैं कि इस टर्म का मतलब क्या है, या बड़ा डायरेक्ट फॉरवर्ड क्वेश्चन आएगा. फर्स्ट रीड मॉडर्न हिस्ट्री, देन रीड एंशियंट, एंड देन गो फॉर मॉडर्न मेडिवल हिस्ट्री. इस आप इस ऑर्डर में पढ़ेंगे तो भी आपके लिए ठीक रहेगा. बिफोर आई मूव फॉरवर्ड कुछ फ्रेंड्स आप और पूछना चाह रहे हैं,
इन द रिमेनिंग टाइम का अगर आप कुछ और पूछना चाह रहे हैं तो। If there are any questions, I'll take up in the next 5 minutes. आप कुछ और भी पूछना चाह रहे हैं यूपीएससी के रिगार्डिंग, या कुछ और डाउट्स हैं आपकी हिस्ट्री के रिगार्डिंग? Just let me know what are your questions and then I'll work upon that also. जो भी आपके doubts हैं उस doubts को clear करेंगे। This fit of our geography means as you said for in the other class also. And definitely, Himprakash, I'll take up a different thing for a different class. फॉर ज्योग्राफी जहाँ पे मैं बताऊंगा कि उसके क्या कौन से टॉपिक्स है जो आपको मेंस के लिए इम्पोर्टेंट है वो हो सकता है। अमीन कुरैशी, एनएस क्या है? ना, आई वुड एडवाइज यू कि आप पहले एनसीईआरटी पढ़िए, 12th और 9th क्लास वाली, वो काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये दो बुक्स जो बताई गई हैं इसमें से बहुत ही लिमिटेड टॉपिक्स पढ़ने, पूरी नहीं पढ़नी, बिकॉज ऑल इज नॉट रिक्वायर्ड। जो बुक है आपको बताई गई है इन दिस कंटेक्स्ट। अच्छा हाँ, यू कैन डेफिनेटली गो एंड व्हेन एवर फ्रेंड्स यू आर सब्सक्राइबिंग टू प्लस प्लेटफॉर्म डू यूज माई रेफरल कोड। मैंने रेफरल कोड दिया है वो है Maluka10, तो जैसे यूज करेंगे आपको 10% डिस्काउंट भी मिलेगा। Other than this, if you have any doubt, you want to ask anything regarding the preparation, you can also join me on the Telegram group, in which you would also be getting various exam-related updates also. Telegram group का नाम है Maluka sir. आप मेरे को WhatsApp पे भी message कर सकते हैं 9910133084. I've created a special group for the Unacademy students. वहाँ पे आप मैंने do write that you are a student of Unacademy platform and I'll then write your name and this thing that you are a student of the platform, then I would be adding you to the WhatsApp group of Unacademy that I have been created. Any help that you need from my side, I will be definitely there to help you out. इस पे नंबर पे आप मैसेज भी कर सकते हैं काम के रिगार्डिंग, यूपीएससी के प्रिपरेशन जो भी पूछना है। फ्रेंड्स आपके ऑप्शनल क्या क्या हैं? आप प्रियंका, थैंक यू वेरी मच। फ्रेंड्स आपका ऑप्शनल कौन कौन सा है? पंजाबी लिटरेचर, ओके पंजाबी लिटरेचर, ओके लेक्चर, ठीक है। अमीन ज्योग्राफी, ठीक है। अमीन आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है। प्रियंका एंड अदर्स आल्सो, सर्वेश्वर कुमार है, इज देयर, हेम प्रकाश इज देयर अलोंग विद अस एंड अदर्स आल्सो। क्यों फर्स्ट अटेम्प्ट है आपका? इफ दिस इज द फर्स्ट और सेकंड अटेम्प्ट, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, ठीक है। तो मेक दिस एज द लास्ट अटेम्प्ट ओनली, इसके बाद जरूरत ही ना पड़े और अटेम्प्ट देने की, दिस शुड बी द फर्स्ट एंड द लास्ट अटेम्प्ट एंड ट्राई टू कवर इट इन अ वेरी वेरी कॉम्प्रिहेंसिव मैनर, ताकि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाए। तो ट्राई टू कवर इन अ वेरी कॉम्प्रिहेंसिव मैनर, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। नाउ नेक्स्ट, एनी अदर थिंग, एनी रिगार्डिंग एनी सब्जेक्ट दैट यू वॉन्ट टू आस्क, कुछ और पूछना चाह रहे हैं? तो फ्रेंड्स जब भी आप ये लिख कर रहे हैं, वन थिंग आई एडवाइज यू इज बेसिकली दैट जब भी आप क्वेश्चन, डू राइट द आंसर्स फॉर इट। आंसर राइटिंग इज वेरी वेरी एसेंशियल। जो जैसे जैसे आपको टॉपिक्स बताए हैं उनके आंसर्स लिखिए,
जैसे फॉर एग्जांपल आपका ऑप्शनल है ज्योग्राफी, आपका ऑप्शनल है फॉर एग्जांपल पंजाबी लिटरेचर ऑप्शनल है, डू राइट द आंसर्स फ्रॉम नाउ ओनली, अभी से आप फॉर एग्जांपल आप फेब्रुअरी मिड तक अपने क्वेश्चन आंसर लिखिए. द बेस्ट सोर्स आई वुड एडवाइस यू इज बेसिकली द लास्ट 10 ईयर्स यूपीएससी पेपर्स, यूपीएससी पेपर्स के आंसर्स लिखिए. उसमें कैसे कि राइट प्रॉपर इंट्रोडक्शन, प्रॉपर इंट्रोडक्शन हैज टू बी रिटन. सेकंड थिंग, अब मॉडल आंसर की तरह लिख के रखिए, और जो बॉडी पार्ट है इसका, इसको आप पॉइंटर फॉर्मेट में लिख लीजिए. डू नॉट राइट द एक्सप्लेनेशन, वो जरूरत नहीं है. एंड देन राइट अ गुड कंक्लूजन ऑल्सो. किसी भी ऑप्शनल के लिए बात कर रहे हैं, कोई भी है, राइट अ गुड कंक्लूजन. आप इसको इस तरीके से तैयार करके लिख रख लीजिए, चाहे आप जीएस की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप हिस्ट्री ऑप्शनल की फॉर एग्जाम्पल, चाहे जो भी अदर ऑप्शनल की तैयारी कर रहे हैं. इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट की प्रिपेयर एंड राइट अ गुड आंसर. अगर आप अच्छे आंसर्स लिख के रखेंगे, नॉट ओनली यू गेट अ कॉन्फिडेंस, बट आपका मेजोरिटी ऑफ थिंग्स वुड बी कंपेरेटिवली ईजी एंड कंपेरेटिवली ओवर बाई द टाइम. तो ट्राई टू राइट दीज आंसर्स एंड ट्राई टू कीप राइटिंग फॉर एग्जाम्पल टिल 15th of February. And from 15th of February, switch on to the prelims, 100% prelims. And while you are switching to prelims, it is very much important that you have last 10 years ke UPSC ke paper ko definitely dekhiye. So that it becomes comparatively and very much important that jahan jahan se questions aap pad rahe hain, wahan se aapko fayda ho jayega. हाँ, मेंस के रिलेटेड जो भी है आपका, अगर डेफिनेटली मीन आप कोशिश करिए कि 2011 के बाद तो पेपर डेफिनेटली लिखिए. फर्स्ट राइट फ्रॉम 2015 to 2019 एंड देन फ्रॉम 2011 to 2014 ऐसे क्वेश्चन लिखिए, बिकॉज यू ट्राई टू कवर मैक्सिमम इन द थिंग्स की आप कैसे कैसे आपका जो भी तैयारी है उस तैयारी को कॉम्प्रिहेंसिव करने के लिए आंसर राइटिंग बिकम्स वेरी वेरी एसेंशियल एंड वेरी वेरी फंडामेंटल ऑल्सो. तो इस तरीके से आप तैयारी करेंगे तो आपकी तैयारी काफ़ी हद तक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव हो जाएगी. तो फ्रेंड्स, विल एंड अप द वाइंड अप द सेशन ओवर हेयर इटसेल्फ. नेक्स्ट और क्लासेस होंगी, आई विल बी डिस्कसिंग वेरी सर थिंग्स ऑल्सो में है तो कैसे पूरी ऑप्शन. हाँ, नो प्रॉब्लम, आप ले सकती हैं, आपने ग्रेजुएशन किसी भी चीज में करी हो आप ले सकती हैं. थैंक यू, मोस्ट वेलकम. डेफिनेटली आप अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए और आप डेफिनेटली फर्स्ट अटेम्प्ट में करिए. थैंक यू वेरी मच. जय हिंद.